आगामी विधानसभा निवडणूक पूर्व मतदार यादीत नवीन नाव समाविष्ट करणे अथवा नाव स्थलांतरित करण्याच्या कार्यक्रमाला सुरुवात झाली असून सहा ऑगस्ट ते वीस ऑगस्ट पर्यंत नवीन नाव मतदार यादीत समाविष्ट करण्याचा अवधी प्रशासनाने दिला आहे ही मोहीम सर्व मतदार केंद्रावर सुरू करण्यात आली आहे नवीन मतदार यादीत नाव समाविष्ट करावे मतदारांनी आपल्या मतदानाचा हक्क बजवावा असे आवाहन जिल्हाधिकारी सौरभ कटियार यांनी केले आहेत मतदार यादी संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम की महिला सुधा आयोजित पत्रकार परिषद जिलाधिकारी सौरभ कटियार स्पष्ट 2024 को प्रशासन की तरफ से मतदार यादी का ड्राफ्ट रोल पब्लिश किया गया है इसके बाद से अब एसएसआर पीरियड स्टार्ट हुआ है इलेक्शन कमीशन की तरफ से ये स्पेशल समरी रिवीजन है इसकी कालावधि 6 अगस्त से 30 अगस्त तक रहेगी इस दरमियान सभी नागरिकों से आह्वान है कि वो खुद का नाम इस ड्राफ्ट पोल में चेक करें ये ऑनलाइन भी चेक किया जा सकता है यू की वेबसाइट पे और खुद का नाम चेक करने के बाद अगर किसी भी नागरिक को ऐसा लगता है कि उनका नाम डिलीट हुआ है नहीं आया है यादी में या उनका नाम गलत आया है दूसरी जगह आना चाहिए था तो उसके लिए फॉर्म सिक्स सेवन एट इसमें से कोई भी भर के प्रशासन को दें जिससे कि उनके नाम में दुरुस्ती की जाएगी और उनका नाम जो फाइनल यादी है हमारी फाइनल मतदार यादी तीस अगस्त को पब्लिश होगी तो उस यादी में एटलीस्ट उनका नाम सही आए इसके लिए सभी नागरिकों से ये मेरे को आह्वान करना है कि उनको बस अपना नाम इस ड्राफ्ट रोल में चेक करना है और चेक करने के बाद अगर कोई भी उनकी क्लेम है दावे हैं या हरकत है कि हमारा नाम डिलीट करना है यहाँ से ऐड करना है या मॉडिफाई करना है उसके लिए बस फॉर्म भर के दें और उसके बाद प्रशासन की जवाबदारी रहेगी उसके ऊपर काम करने की और दुरुस्त करने की और हमारी जवाबदारी है कि फाइनल रोल में जो फाइनल यादी होगी उसमें उनका नाम जरूर आएगा जिससे कि जो भी विधानसभा इलेक्शन है उस दरमियान उनको वोटिंग करने को मिलेगा इससे पहले लोकसभा इलेक्शन में लोकसभा इलेक्शन जिस दिन हुए वोटिंग हुए उस दिन भी कई लोगों की कंप्लेंट थी कि उनका नाम नहीं आया है या डिलीट हुआ है या उनका नाम गलत जगह आया है तो उस पर भी प्रशासन ने काम किया है जिससे कि कोई भी नागरिक मतदान से करने से वंचित ना रहे और प्रशासन ने काम किया इसके बाद भी अगर किसी की कंप्लेंट है तो इस दरमियान वो हमें फॉर्म भर के दें और 10, 11 अगस्त और 17, 18 अगस्त ये चार तारीख को बी अपने मतदान केंद्र पे भी उपस्थित रहेंगे अगर किसी भी नागरिक को अपने केंद्र पे जाके फॉर्म देना है तो बी को जाके भी फॉर्म दिया जा सकता है इसीलिए मेरा आह्वान है सभी नागरिकों से कि अपना नाम चेक करें अगर कोई जे है उनका कोई हरकत है तो प्रशासन को दें जिससे कि उनका नाम यादी में आएगा और उनको वोटिंग का अधिकार really